सांप कितनी भी फुर्ती से बिल्ली से अटैक करे लेकिन बिल्ली अक्सर बच ही जाएगी। कैसे? इसका राज छुपा है बिल्ली के बिजली जैसे रिफ्लेक्स की वजह से, जो कि आप इस वीडियो में देख ही सकते हो। इसमें सांप बिल्कुल बिल्ली के मुंह के पास आ जाते हैं और पीछे हटने के बजाय बिना डरे बिल्ली उसे देखते रहते हैं, और जैसे सांप अटैक करता है इतनी से टाइम पे बिल्ली पीछे हटकर चाटा भी मर देता है, क्योंकि जहाँ सांप रिएक्शन टाइम 44 से 70 मिलीसेकंड होता है वही बिल्ली का 20 से 70 मिलीसेकंड होता है। तभी तो बिल्ली में इतना कॉन्फिडेंस था।